और देखिए यहाँ पे इंजन आवाज़ पूरा आने लगा। सबसे पहले इसका आप एक साउंड सुनिए, अभी साउंड क्या दे रहा है। देखिए जस्ट हम इसका एक्सीलरेटर ले रहे हैं तो साउंड इसका खत्म हो जा रहा है, लेकिन एक्सीलरेटर छोड़ने पे आवाज़ साउंड आ रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स, इसमें प्रॉब्लम कुछ ऐसा हो रहा है कि हम जब भी इसका एक्सीलरेटर ले रहे हैं तो इसका साउंड तुरंत खत्म हो जा रहा है, और जस्ट इसका एक्सीलरेटर छोड़ने तो साउंड आने लगा। मैं फिर इसके स्टार्ट करके इसका साउंड सुनाता हूँ। वीडियो ध्यान से देखिए, वीडियो में काफ़ी कुछ आपको सीखने मिलेगा। इस BS6 का अगर बाइक चला रहे हैं तो देखिए इसमें बाइक चालू हो गई। अब देखिए यहाँ पे हम एक्सीलरेटर इसका नहीं लिया है तो इसका साउंड सुनिए, इसका साउंड है। और जस्ट अभी हम इसका एक्सीलरेटर लेंगे तो इसका साउंड खत्म हो जाएगा। देखिए जस्ट इसका हम एक्सीलरेटर ले रहे हैं, जस्ट इसका एक्सीलरेटर हम ले रहे हैं तो इसका साउंड खत्म हो जाता है। इसमें प्रॉब्लम का है, काफ़ी कुछ आपको सीखने को मिलेगा। वीडियो यहाँ तक देखिएगा। हम सब्सक्राइब करने की जल्दी नहीं बोलते हैं तो आप लोग को सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक करके जरूर जाइएगा। तो चलिए यहाँ पे इसका टंकी हम ओपन करते हैं और देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम हुआ है। तो सबसे पहले हम इसका इंजन ऑयल चेक करेंगे, क्योंकि इंजन ऑयल भी नहीं रहने की वजह से इसमें रॉकर का जो है साउंड आने लगता है। तो इसमें इंजन ऑयल है कि नहीं, बाइक जबकि धुआं नहीं दे रही है, कोई खास भी नहीं चले 20-25 किलोमीटर चलिए। सबसे पहले हम इसका इंजन ऑयल चेक करेंगे, क्या इसमें इंजन ऑयल का कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ है, इंजन ऑयल पूरा चढ़ा रहा है कि नहीं चढ़ा है, इसके में साउंड क्यों आ रहा है। एक्सीलरेटर लेने पे साउंड खत्म हो जा रहा है, एक्सीलरेटर छोड़ने पे ही साउंड आ रहा है। तो हम सबसे पहले इसका ऑयल चेक करते हैं, ऑयल अभी इसमें कितना है, सही है कि नहीं है। अगर ऑयल रहे खराब रहे फिर भी इसको साउंड नहीं आना चाहिए। तो सबसे पहले हम इसका ऑयल चेक करते हैं। तो चलिए इसका हम फिल्टर कैप खोल के देखते हैं अभी इसमें इंजन ऑयल है कितना है, क्योंकि वो इंजन ऑयल ना रहने की वजह से भी इस तरह का साउंड आता है। तो इसका इंजन ऑयल भी यहाँ पर पूछ लेते हैं हम। तो चलिए इसमें इंजन ऑयल भी है और पूरा यहाँ पे इंजन ऑयल इसका नया भी है, ख़राब नहीं है। होता है कि इंजन ऑयल ख़राब हो जाता है, लेकिन इसमें इंजन ऑयल भी है, सही भी है। तो हम इसको टंकी बाहर निकालते हैं, देखते हैं इसमें प्रॉब्लम जो है क्या हुआ। तो चलिए इसका हम टाइपिट का जो ढक्कन होता है इसको बाहर निकालते हैं और देखते हैं इसमें इंजन ऑयल जो है चढ़ा रहा है कि नहीं आ रहा है, और साउंड जो इसमें से आ रहा है कहाँ से आ रहा है, और इसको आप कैसे सही कर सकते हैं। सारा कुछ आपको सीखने को मिलेगा। वीडियो अंत तक देख के जाइएगा, वीडियो में काफ़ी कुछ आपको जानकारी मिलेगा BS6 से रिलेटेड। तो चलिए यहाँ पे हम इसका टाइपिट का टप्पा खोलते हैं, इसका टाइम चैन का प्लेट खोलते हैं, प्लस में इसका हम ये भी चेक करेंगे इसकी केम का जो है प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि केम का प्रॉब्लम होता है टाइम चैन खराब होने से केम आउट हो जाता है, या कभी आप टाइम चैन डलवाते हैं तो उसके वजह से केम आउट हो जाता है, तब भी साउंड आता है। तो यहाँ पे हम ये भी चीज़ चेक करेंगे कि इसका केम जो है आउट नहीं है, कि टाइपिट ढीला है, कि मोबिल नहीं चला रहा है, क्या चीज़ की वजह से इसमें साउंड आ रहा है। ऐसा कुछ साउंड आ रहा है जबकि एक्सीलरेटर पे खत्म हो जा रहा है, कुछ अजीब साउंड है जो आपको देखना चाहिए, समझना चाहिए। तो यहाँ पे हमने खोल दिया इसको, अभी किक मार के देखते हैं यहाँ पे इंजन ऑयल जो आता है, इंजन ऑयल पूरा तरीका से इसमें आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो हमने टाइपिट खोला, यहाँ पे टाइपिट इसका ढीला है। देखिए टाइपिट तो इसका ढीला है ही है। यहाँ पे टाइमिंग चेंज है इसका, देखिए इसका हम एडजस्टर भी चेक करेंगे। ऐसा लग रहा है कि इसका टाइमिंग चेंज का एडजस्टर ख़राब हो चुका है, जो इसको टाइट ही नहीं कर रहा है। जो एक्सीलरेटर लेने पे रफ्तार पकड़ रही है तो आवाज़ खत्म हो जा रही है, और एक्सीलरेटर छोड़ने पे इस धीरे जब पड़ रही है, ढीला पड़ जाती है तो साउंड कर रही है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम इसका ऑयल चेक करेंगे, इसमें इंजन ऑयल जो यहाँ पे चढ़ा रहा है कि नहीं चढ़ा रहा है। अगर इंजन ऑयल चढ़ा रहा है तो इसका हम एडजस्टर खोलेंगे, अगर नहीं चढ़ा रहा है तो इसका पंप खोलेंगे, जो इसका मोबिल फिल्टर लगता है उसको हम खोलेंगे। देखें मोबिल फिल्टर इसका ख़राब है कि सही है, लेकिन यहाँ पे मोबिल सही दिखा रहा है, फिल्टर ख़राब नहीं चाहिए, पूरा ऑयल भी आया है। तो प्लग खोलते हैं, सबसे पहले चेक करते हैं यहाँ पे इंजन ऑयल जो है इस पर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो हम चेक करेंगे किक के द्वारा। तो अभी बाइक जो है चालू नहीं होगी, तो सिर्फ हम सेल्फ मार के चेक करेंगे यहाँ पे इंजन ऑयल जो है इसमें आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो चलिए यहाँ पे हम चेक करते हैं इंजन ऑयल चला रहा है कि नहीं। सेल्फ मारो और देखिए यहाँ पे इंजन ऑयल पूरा आने लगा। यहाँ पे देखिए पूरा इंजन ऑयल इसका आ रहा है यहाँ पे। तो चलिए इसमें इंजन ऑयल पूरा चढ़ा है, जैसे कि आप देखें यहाँ पे इंजन ऑयल पूरा आता है। उससे पहले हम यहाँ क्या करेंगे, टप करेंगे, इसका टाइपिट चेक करेंगे और केम चेक करेंगे। केम इसका आउट नहीं है, केम आउट होता है तब भी इसका रॉकर आवाज़ करता है जिस तरीके से आवाज़ कर रहा है। तो यहाँ पे इसका खोलते हैं हम इसका टप प्लेट। तो चलिए यहाँ पे इसका हम टाइमिंग चेन का प्लेट खोल लेते हैं और देखते हैं इसमें प्रॉब्लम क्या हुआ है। साउंड भी कुछ इस तरीके से आ रहा है जो चेक करना पड़ता है सारा चीज़ इसका, क्योंकि सारा चीज़ यहाँ पर चेक हम नहीं करेंगे तो इसका साउंड जो है जाएगा नहीं। तो यहाँ पे आप ध्यान से देख लीजिए इसमें इस तरह के साउंड में क्या क्या चीज़ आपको चेक करना चाहिए, सारा कुछ मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ। टाइपिट से लेकर केम से लेकर सभी कुछ दिखाता हूँ। तो यहाँ पे हम खोलेंगे ए वाला, इसको टप करेंगे और ए वाला एलेंकी जो 6 नंबर बोल्ट देख रहे हैं इसको हम खोलेंगे और यहाँ से इसको टप करेंगे। ये देखेंगे कि इसका केम जो है सही है कि नहीं है। तो चलिए यहाँ से हम इसको ओपन करते हैं। यहाँ से 6 नंबर एलेंकी इसमें लग जाता है, 6 नंबर एलेंकी से यहाँ से आप खोल सकते हैं इसको। तो यहाँ पे देख लीजिए इसको यहाँ पे खोलें। अभी हम इसको टप करेंगे यहाँ से, क्योंकि यहाँ पे सिस्टम नहीं दिया रहता है टप करने वाला। पहले जो BS4 बाइक आई थी यहाँ पे सिस्टम देता था टप करने के लिए, ऐसे रिंच डाल के इसे टप कर देते थे, लेकिन इसमें सिस्टम नहीं दे रहा है टप करने के लिए। तो हम इसको यहाँ से टप करेंगे। तो चलिए यहाँ से खोल के हमने टप कर लिया। यहाँ पे पूरा टप है, यहाँ पे भी टप दिखा रहा है, हमने चेक किया, यहाँ पे भी टप है और यहाँ पे भी टप है। तो यहाँ पे एक चीज़ देख लीजिए, अब यहाँ पे जो टप होता है तो कैसे होता है। यहाँ पे ये जो बिंदु मार्का दिख रहा है आपको, ये छोटा सा बिंदु मार्का पूरा ऊपर होना चाहिए, और ये जो माइनस का निशान दिख रहा है वो पूरा सीधा होना चाहिए। तो अभी इसमें क्या हो रहा है, यहाँ पे देखिए टाइमिंग चेन जो है इसका टाइट नहीं बता रहा है। तो हम इसका चेक करेंगे, यहाँ पर जो टाइमिंग चेन का एडजस्टर लगा हुआ है इसको चेक करेंगे। एक ख़राब हो जाने से भी वजह होता है।
तो बाइक बिल्कुल नया है, ख़राब नहीं होना चाहिए। चलिए चेक करते हैं इसमें प्रॉब्लम क्या है। यहाँ पर टाइमिंग चेंज हो, इसका टाइट नहीं रख रहा है। देखिए यहाँ पर टाइट तो इसका ढीला हिले है। देखिए टाइट पूरा ढीला है इसका। देखिए टाइट पूरा ढीला है, दोनों ढीला है, जबकि इसको टाइट रहना चाहिए। ये भी साउंड कर रहा है, इसमें दोनों ढीला है। प्लस में इसका एडजस्ट यहाँ पे जो करके रखता है, टाइमिंग चेन को पूरा अपने आप से टाइट करता है, ऑटोमेटिक टाइट करता है, उसको टाइट नहीं कर रहा। तो इसके लिए हम ये वाला एडजस्टर इसका खोलेंगे। तो चलिए इसका हम एडजस्टर बाहर निकालते हैं। एडजस्टर देखते हैं इसका स्प्रिंग टूटा है कि एडजस्टर में क्या हुआ है, ये टाइट नहीं कर रहा है। टाइमिंग चेन को इसको पूरा टाइट करके रखना चाहिए, लेकिन टाइमिंग चेन का जो है केम अभी ढीला ही बता रहा है। देखिए ये भी ढीले निकल रहा है, इसको टाइट निकालना चाहिए, अभी ढीले निकल रहा है। बोल्ट खोलते ही बाहर फेंक देना चाहिए, लेकिन हम बोल्ट खोले, इसमें कुछ भी सुबुगाहट नहीं आ रहा है, कोई भी इसमें जो है स्प्रिंग का फील नहीं आ रहा है। एक होता है स्प्रिंग वाला चीज़ ऐसी होती है कि जब आप उसको खोलिएगा तो वो रिटर्न पीछे पड़ जाएगी। तभी इसको हम खोल लिए हैं, टोटल खोल लिए हैं। अभी इसको बाहर निकालते हैं। देखिए क्या हुआ है, इसका लग रहा है स्प्रिंग जो है, ए वाला स्प्रिंग है, इसमें टूट गया है। तो अभी इसको हम पूरा ओपन करके देखते हैं इसमें क्या हुआ है। अभी देखिए इसको टाइट करके रखना चाहिए। तो सबसे पहले ए वाला हम इसका नट खोलेंगे। अब देखिए हम लोग जब भी इसको टाइट करते हैं, अभी ये ढीला, अब देखिए टाइट हो रहा है। तो जब भी हम इसको क्या करते हैं, ऐसे करते हैं, मतलब इसको कसते हैं नीचे आने के लिए, तो वो खींचता है, ऐसे आपस से ऊपर खींचेगा। जैसे कि हम इसको कसते तभी ये खींचेगा, लेकिन इसमें कोई भी फील नहीं आ रहा है। ये इसको टाइमिंग चेन जो है, टाइमिंग चेन को टाइट करके नहीं रख रहा है। तो यहाँ से हम इसको ओपन करते देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम हुआ है। ये चेंज करना पड़ेगा कि इसको रिपेयर करना पड़ेगा। तो जो है रिपेयर जल्दी से होता नहीं है, सिर्फ स्प्रिंग इसमें से छटकता है तभी रिपेयर होता है। अगर टूट जाएगा तो रिपेयर नहीं होगा। तो यहाँ पे क्या हुआ, टूट गया है। ये देखिए इसका स्प्रिंग जो है टूट गया है, और यहाँ से इसका पूरा बाहर वाला बड़ा वाला स्प्रिंग निकालते हैं हम। अभी देखिए स्प्रिंग ही इसका टूट गया है, तो इसी की वजह से साउंड आ रहा था। अभी हम इसको नया इंस्टॉल करते हैं इसमें, और बाइक को करते हैं स्टार्ट, इसका साउंड पूरा परफेक्ट हो जाएगा। उससे पहले आपको देख लीजिए, नया लगा रहे हैं तो आपको क्या चीज़ का ध्यान रखना चाहिए। इसको नया अगर डाल रहे हैं, टाइमिंग चेन पूरा टाइट हो जाएगा, क्या चीज़ का ध्यान रखना चाहिए वो भी हम आपको बताते हैं नया लगाने के टाइम के साथ साथ में। यहाँ पे जैसे कि मैंने बताया कि यहाँ पे हम इसको देखिए, यहाँ पे इसको टाइट करने की कोशिश करेंगे, मतलब इसको लूज करने के नीचे ले आएंगे तो ये रुकेगा नहीं। जैसे कि छोटे दाबे हैं, देखिए अभी देखिए, अभी फिर से हम उसको पूरा टाइट करते हैं। यहाँ पे देखिए पूरा टाइट कर दिए, अभी जाम कर दिए। अब देखिए रुकेगा नहीं, तुरंत ही भाग जाएगा अगर इसका स्प्रिंग सही रहेगा। तो ये क्या करता है, टाइमिंग चेन को एडजस्ट करके रखता है। यहाँ पर टाइट कर दिए इसको पूरा, थोड़ा सा खोलेंगे, देखिए ये ऑटोमेटिक टाइट करके रखता है। तो ये वाला जो है पूरा ख़राब हो गया। हम इसको डाल रहे हैं एसटीएन कंपनी का है। अभी इसको हम लगाते हैं, इसका साउंड चेक करते हैं। तो इसका टाइपिंग मिलाने का आपको तरीका बताते हैं, टाइपिंग इसको कितना मिलाना है। टीएम इसको लगाने के बाद टॉप बता रहा है कि नहीं बता रहा है, उसको कैसे चेक करना है। यहाँ पे देखिए, हम इसको टाइट नहीं कर रहा, तो यहाँ पे हिल रहा है, ऐसे ठक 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 आवाज़ आ रहा है। अभी ये टाइट हो गया, देखिए ऑटोमेटिक यहाँ पे छटका और ये टाइट हो गया। अभी एक भी नहीं हिलेगा, जैसे कि हम इसको यहाँ पे हिला रहे हैं तो नहीं हिलेगा। तो यहाँ पे टाइपिट आपको जो है साइड प्लेस में रखना है, सिर्फ खड़ा प्लेस में नहीं रहना है। यहाँ पे जैसे कि टफ है, देखिए जस्ट केम टाइट हुआ, इसका टाइपिट भी ऑटोमेटिक टाइट हो गया, मतलब इसमें जो ढक बता रहा था वो ढक चला गया। तभी इसको हम कसते हैं और इसका आपको साउंड सुनाते हैं। इसका साउंड इसमें एक भी इसका साउंड नहीं है। तो फ्रेंड्स हमने इसका जस्ट ये बदला है, इसका चैन जो पैड एडजस्टर आता है, पैड को एडजस्ट करता है, टाइमिंग चेन को टाइट रखता है, इसको हमने चेंज किया। अभी इसका साउंड सुन लीजिए आप। देखिए पहले क्या हो रहा था कि बाइक चालू करने पे साउंड दे रही थी, एक्सीलरेटर लेने पे साउंड बिल्कुल ही गायब हो जाती थी, थ्रोटल लेने पे गायब हो जाती थी, मतलब साउंड नहीं आ रहा था। अब यहाँ पे हम देखिए तो ना ही ये एक्सीलरेटर पर आवाज़ आ रहा है और ना ही ये एक्सीलरेटर छोड़ने पर आवाज़ आ रहा है कि अभी ये सही हो गया। ये ख़राब होने के इसमें प्रॉब्लम आ रहा था।